أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. قابل صد احترام معزز حاضرین گرامی، سامعین محترم، سورہ النساء کی پہلی آیت مبارکہ ہمارا موضوع ہے. اس میں اس سے پہلے جمعہ کے موقع پر دو مراحل میں خاندانی نظام سے متعلق بیان کیا جا چکا ہے کہ یہ انسان کا شرف ہے، اس کی عظمت ہے. اللہ جل شانہ کی مخلوقات میں انسان کا یہ امتیاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے رشتوں میں منسلک فرمایا ہے، اور ان رشتوں میں پھر جس رشتے کو انسانیت میں بڑا تقدس حاصل ہے، بڑی عظمت حاصل ہے، وہ رشتہ والدین کا ہے کہ جو کسی بھی انسان کی اصل ہے اور دنیا کے اندر اس کے وجود کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے ان کو والدین کو بنایا ہے. والدین کے حقوق کے حوالے سے اختصار کے ساتھ شریعت اسلامیہ کی روشنی میں پچھلے دو مرحلوں میں بیان کیا جا چکا ہے کہ جس نے اپنے والدین کی توقیر اور عزت کی، ان کا احترام کیا، ان کے ساتھ والہانہ محبت کی، ان کی اطاعت اور فرمانبرداری کی، تو وہ گویا کہ واقعتاً انسان کہلوانے کا حقدار ہے، اور دنیا بھی اللہ جل شانہ اس کے لیے مسخر کر دیتے ہیں اور آخرت کی نعمتیں بھی ایسے ہی شخص کے لیے ہیں کہ اللہ جل شانہ کی ذات کو وحدہ لا شریک مانتے ہوئے، اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرتے ہوئے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپناتے ہوئے اپنے والدین کی خدمت اور ان کے ساتھ محبت، یہ ایک ایسا انسان کا اللہ جل شانہ کے ہاں بڑا فریضہ ہے کہ جس فریضے کو ادا کرنے پر اللہ تعالیٰ دنیا کی نعمتیں بھی اس کے لیے مسخر کر دیتے ہیں اور آخرت بھی ایسے ہی لوگوں کے لیے ہے. اور جس نے اپنے والدین کی ناقدری کی، اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ جو اپنے والدین کی اس طریقے سے تعظیم اور توقیر نہیں کرتا ہے، ان کے ساتھ والہانہ محبت نہیں کرتا ہے، زندگی کے کسی بھی حصے میں، اور خاص طور پر جب والدین خود اس کی محتاج ہیں کہ وہ ان کا سہارا بنے، اس موقع پر وہ کہیں اولڈ ہاؤس میں ارینجمنٹ کر رہا ہے، کہیں کوئی اور سرونٹس کے ذریعے کر رہا ہے لیکن خود توجہ نہیں دیتا ہے، تو ایسا شخص پھر دنیا میں بھی آہستہ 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 ذلت اور رسوائی کا شکار ہو جاتا ہے، اور آخرت سے بھی وہ شخص محروم ہو جاتا ہے. اور اسلام نے ہمیں یہ جو خوبصورت نظام دیا ہے،
और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस पाकिस्तानी कल्चर के अंदर जिस तरीके से वालदैन की इज़्ज़त और तज़ीम और तौक़ीर और इनके साथ मोहब्बत है, इससे हमारा सर फ़ख्र से बुलंद है अल्हम्दुलिल्लाह। हाज़रीन मोहतरम, आज की गुफ्तगू में वालदैन की ज़िम्मेदारियाँ औलाद से मुतालिक, इस पर इंतहाई इख्तिसार के साथ कुछ चीज़ें अभी बयान की जाएंगी कि जिस तरह औलाद के ज़िम्मे है कि अपने वालदैन के साथ मोहब्बत करे, तो ये चीज़ें सिखानी किसने हैं, वो भी इस्लाम ने वालदैन के ज़िम्मे किया है। वरना होगा ये कि अगर वालदैन अपने बच्चों की उस तरीके से ज़हन साजी और उनकी तालीम और उनकी तरबियत नहीं करेंगे, और उसका एक पूरा प्रोग्राम इस्लाम इंसानों को अता करता है, इस्लाम ने अपने मानने वालों को ज़िंदगी के हर मरहले के लिए एक एक लम्हे के लिए रहनुमाई की है। अल्हम्दुलिल्लाह इस एतबार से मुसलमान बड़े मालामाल हैं कि इस्लाम ने ज़िंदगी के एक एक मरहले के लिए रहनुमाई की है, चाहे वो इंसानी ज़िंदगी का इनफरादी कोई पहलू है, तब कोई शख्स अपनी ज़ात के मुतालिक चाहता है कि मैं रहनुमाई हासिल करूँ कि बहसियत इंसान इस दुनिया में आने के बाद मुझे क्या क्या करना है, और कहीं वो बिल्कुल तन्हाई में है, कोई उसे देखने वाला नहीं है, तो उस वक्त उसका अंदाज़े ज़िंदगी तर्ज़े ज़िंदगी क्या होना चाहिए। अगर वो अपने घर बार के माहौल में है तो तब उसका अंदाज़े ज़िंदगी क्या होना चाहिए। अगर वो बाहर मुआशरे में है, लोगों के साथ है, हुजूम में है, तो फिर उसका तर्ज़े ज़िंदगी क्या होना चाहिए। इस्लाम ने मुकम्मल रहनुमाई की है, और जो इस्लाम से रहनुमाई लेते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, ज़ाहिर है अमल साले इसी चीज़ का नाम है कि जो लोग ईमान लाने के बाद अमल साले करते हैं, अपनी पूरी ज़िंदगी उस तरीके से गुजारते हैं जो इस्लाम बताता है, तो वो लोग फिर दुनिया में बड़ा सुकून की, राहत की, इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारते हैं, और जो अबदी ज़िंदगी है, जो हकीकत की जो ज़िंदगी है, जो आखिरी इंसान की जो आखरत है, उसका दारोमदार उसके इस दुनिया से रूह जिस्म से निकलते ही फिर उसके लिए आगे जो निज़ाम शुरू होता है कि जिसमें उसके अपने इख्तियार, वैसे तो दुनिया में भी इंसान के अपने बस में कुछ नहीं है, कुछ अल्लाह ताला ने इसको जो इख्तियारात दिए हैं उसकी बड़ी खूबसूरत जनाब सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी खूबसूरत अक्कासी की कि किसी ने आके पूछा कि एक इंसान के पास कितने इख्तियारात हैं, तो जनाब सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाने लगे कि एक पाँव उठाओ, तो उस शख्स ने एक पाँव उठाया, एक टांग ऊपर की और एक पाँव पर वज़न डालते हुए खड़ा हो गया। फरमाया दूसरा भी उठाओ, उसने कहा जी दूसरा नहीं उठा सकता। फरमाया ये इतने ही इख्तियारात हैं इंसान के पास, और जब इस दुनिया में आता है तो बिल्कुल उसके इख्तियार में कुछ नहीं होता, बिल्कुल खाली हाथ आता है और इस दुनिया में रहता है, रहते रहते फिर अल्लाह ताला के एक निज़ाम के मुताबिक उसकी सलाहियतें साथ साथ नशोनुमा पाती हैं इस दुनिया के अंदर, फिर वो एक ऐसा ज़िम्मेदार फ़र्द बनता है। अगर वो अपने पूरे शऊर के साथ ज़िंदगी गुजारता है तो उसको इस दुनिया के अंदर भी सुकून मिलता है, और इस दुनिया की जो सबसे बड़ी नेमतें हैं, ज़ाहिर है ईमान है, इस्लाम है, हिदायत है, सबसे बड़ी नेमत, और उसके बाद फिर सेहत और शऊर है। और अगर शऊर नहीं है इंसान को, या सेहत से भी पहले शऊर को हम अगर ले आएँ, तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा कि बसा औकात इंसान की सेहत नहीं होती लेकिन शऊर होता है, या अगर ये कहा जाए कि ये आपस में लाजुम मलजूम है, किसी शख्स की सेहत बहुत अच्छी है, शऊर नहीं है, तो लिहाजा उसकी सेहत भी मुकम्मल नहीं है, और किसी शख्स के पास शऊर है और उसकी सेहत नहीं है तो ज़ाहिर है उसका शऊर भी अधूरा है, वो बेचारा कुछ नहीं कर सकता है। तो इस एतबार से इंसान के लिए ये बहुत बड़ी नेमत है कि वह अपने शऊर के साथ वो ज़िंदगी अपनी गुजारता है, और वह शऊर उसका ये कि वो निज़ाम जो उसे एक एक कदम पर रहनुमाई मुहैया कर रहा है, और वो मुझे और आपको मुबारक हो, वो हमारा इस्लाम है, वो हमारा दीन है, हमारे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं कि जिन्होंने हमें पूरा एक निज़ाम अता किया है, और ज़िंदगी के किसी भी मौके के लिए हमें लावारस नहीं छोड़ा, हमें दूसरों का मोहताज बना के नहीं गए कि ये तुम्हें दुनिया के अंदर मैं नहीं दे पाया, तो लिहाजा मेरे बाद तुम कहीं किसी कौम से ले लेना, कहीं कल्चर में कोई चीज़ की ज़रूरत हो तो फ़लाँ से कल्चर ले लेना, कहीं तुम्हें दुनिया के अंदर रहनुमाई और हदायत की ज़रूरत हो तो फ़लाँ से ले लेना। आज इस वक्त जबकि हम
तकरीबन इस दुनिया के आबाद होने के बाद से शायद जिस तरह हालात बताते हैं कि अक्सर हिस्सा तो हम गुजार चुके हैं, तो ऐसे में हम पूरे दावे के साथ ये कह सकते हैं कि अभी भी दुनिया के अंदर वो कौमें ही इस वक्त भी कामयाब हैं जिन्होंने जनाब अम्बिया अलैहिस्सलाम और खुसूसन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निज़ाम में से जो चीज़ें लेकर जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के सिस्टम को बनाया है, तो वो इस वक्त उसमें अदल व इंसाफ है, उसमें दयानतदारी है, उसमें सच्चाई है, उसमें जुल्म के बजाय इंसाफ है। तो जिन्होंने इन चीज़ों को अपनाया है, इज्तमाईयत है, इत्तेहाद है, और ये हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। जिन्होंने इन तालीमात को अपनाया है, आज भी हम पूरे दावे के साथ कहते हैं कि वो कौमें ही इस वक्त दुनिया के अंदर भी राज कर रही हैं जिन्होंने हमारे सिस्टम को अपनाया है। इसको अगरचे माना है या नहीं है, लेकिन इसको जिन्होंने अपना लिया है वो इस दुनिया के अंदर एक इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो हाज़रीन मोहतरम, जबकि ये ज़िम्मेदारी हमारी बनती है, ये निज़ाम हमें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, कलमा पढ़ने वालों को दिया है, तो जिन लोगों ने कलमा पढ़ने वालों में से जिन्होंने अपनी इनफरादी ज़िंदगी में इस निज़ाम को अपनाया, ज़िंदगी के अंदर जो सुकून और राहत उन्हें है वो किसी से पूछने पर पता नहीं चल सकता, बल्कि वो उनका दिल खुद गवाही देता है कि मुझे जो राहत और सुकून इस दुनिया के अंदर हासिल है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरे दीन की वजह से है कि जिस पर मैं अमल कर पाता हूँ, ये उसका दिल गवाही देगा। तो हाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया के अंदर आने के बाद वालिदैन की ज़िम्मेदारी बनती है अपने बच्चे की तालीम और तरबियत की, और इस्लाम ने जिस तरीके से बाकी हमारी ज़िम्मेदारियाँ हमें दी हैं, इसी तरीके से ये ज़िम्मेदारी भी वालिदैन पर डाली है। और ये ज़िम्मेदारी औलाद का इंसान के लिए वो ख़ुद उसकी फितरत तकाजा करती है कि उसकी औलाद हो। जिन लोगों को अल्लाह ताला औलाद अता फरमाते हैं वो बड़े खुशहाल होते हैं, जिन लोगों को अल्लाह ताला औलाद अता फरमाते हैं वो बड़े खुश खुर्रम होते हैं, उनके चेहरे की ताबानी और चमक वो बता रही होती है, और जो बेचारे बे औलाद रह जाते हैं उनके चेहरे पर छाई हुई मायूसियाँ और उनके दिल की तमन्नाएं और मुरादें, दुनिया का सब कुछ होने के बावजूद वो अपने आप को नामुकम्मल और अधूरा समझ रहे होते हैं, जिनको अल्लाह ताला औलाद की नेमत से महरूम रखते हैं, जिनकी औलाद नहीं होती। तो लिहाजा ये इंसान की फितरत का भी तकाजा है और अल्लाह जल्ला शानहू के निज़ाम का भी हिस्सा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यही जो आयत मुबारक मैंने शुरू में पढ़ी है, तिलावत की है, फरमाया या अय्युहन नास तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, कि अल्लाह ताला ने मर्द और औरत को ख़ुद पैदा किया, और खलक तो भी याद ही है, अल्लाह फरमाते हैं हमने अपने हाथ से पैदा किया, और फिर उनके ज़रिए से हमने इस पूरी रूए ज़मीन पर इंसानों को बसा दिया। और बसा वो जिस तरीके से किसान जब खेती में हल चलाने के बाद या ट्रैक्टर चलाने के बाद जिन लोगों ने देखा है वो देखते हैं कि बीज का इस तरीके से अपनी उस बंद बोरी से बीज निकाल के एक मुश्त एक बीज की लेता है और ऐसे फेंकता है और फैला देता है, तो इसको कहते हैं बस्सा। तो अल्लाह जल्ला शानहू भी इसी तरीके से उसके साथ तशबीह देते हुए फरमाते हैं कि हमने फिर इसी तरीके से इंसान को भी सहराओं में, जंगलों में, पहाड़ों पर और इधर उधर जहाँ जहाँ भी इंसान के रहने का निज़ाम अल्लाह जल्ला शानहू को मकसूद था, तो वहाँ वबस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन वनिसाअ, अल्लाह ताला ने फिर मर्द और औरत की सूरतों में अल्लाह ताला ने इंसानों को इस दुनिया के अंदर बसा दिया। तो ये अल्लाह ताला ने इंसान की नस्ल के आगे बढ़ने का जो निज़ाम बनाया है, तो वो अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ एक निज़ाम भी है और इंसान की फितरत भी इसका तकाजा करती है। हज़रात अम्बिया अलैहिस्सलाम ने इसके लिए दुआएँ की, जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब 80 साल को पहुँचे और अभी औलाद नहीं थी, तो अल्लाह ताला तो आज़माते हैं अपने पैगंबरों को, अल्लाह ने ज़्यादा आज़माया। दुनिया में आजमाइशें दो तरह की आती हैं, एक तो अल्लाह ताला अपने बंदों को जिन्हें दुनिया के अंदर भी और आखरत में भी अल्लाह ताला ने नवाजना होता है उन पर आजमाइशें और इम्तिहान आते हैं, तो उनमें जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इम्तिहान के मुतालिक अल्लाह फरमाते हैं कि हमने इनके बहुत सारे इम्तिहान लिए और हर इम्तिहान में ही कामयाब हुए। तो उनमें एक इम्तिहान ये भी था कि 80 साल की उम्र को पहुंच गए हैं, अल्लाह जल्ला शानहू के रास्ते में कुर्बानियां देते आ रहे हैं और औलाद नहीं है, तो अल्लाह ताला की बारगाह में अपना दामन फैला के। और फिर यहाँ ये था
कि वो उन्होंने उस वक्त तक अपने रब से ना उम्मीद नहीं हुए और अल्लाह जल्ला शानहु के दर के अलावा किसी और दर की तरफ नहीं देखा कि कहाँ से औलाद मिलेगी। और पैगंबर होते हुए, उलुल अज़्म पैगंबर होते हुए, अल्लाह जल्ला शानहु की इस कायनात के वो हस्तियाँ के जिन्हें अल्लाह ताला ने जिनका नाम फ़ख्र से कुरान मजीद में बयान किया है, उनमें एक सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हस्ती भी है। तो ये भी कोई अपना दावा नहीं था कि मैं ये अपना काम कर सकता हूँ, नहीं, बल्कि अल्लाह जल्ला शाहरुहू ने रहती दुनिया को ये पैगाम पहुँचाना है जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से कि इब्राहीम को भी अगर बेटा चाहिए तो वो भी अल्लाह जल्ला शाहरुहू का मोहताज और उसका सवाली है। तो अल्लाह ताला की बारगाह में सवाल करते हैं, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, कि या अल्लाह तू मुझे अपनी जनाब पाक से कोई नेक बेटा अता फरमा दे। तो जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटा मिला, फिर आगे फिर वो एक सिलसिला है जो आप ज़ुल्हज्जा के उन अयाम में सुनते रहते हैं, तफसील हर मुसलमान ही जानता है जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत के मुतालिक। फिर इसी तरीके से कुरान मजीद ने जनाब सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ वो ज़िक्र की है कि जो खुद बुढ़ापे में पहुँच गए थे, और मैं वहाँ नज़्मु मिन्नी, कि या अल्लाह मैं इतना कमज़ोर हो चुका हूँ, मेरी हड्डियाँ भी पूरी तरीके से अब उनमें भी ताकत नहीं रही, मैं ख़ुद भी बहुत कमज़ोर हो चुका हूँ, मेरी बीवी भी बांझ हो चुकी है। तो अल्लाह जल्ला शाहरुहु ने फ़ैसला किया, जनाब सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम अपने रब की बारगाह में दुआ करते हैं, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा। जब देखा कि जनाब मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बिन मांगे और अपनी कुदरत से अल्लाह जल्ला शाहरुहु ने ईसा बेटा अता कर दी है, तो आसमान की तरफ उस बुढ़ापे में सर उठा, हाथ फैलाए, रब्बी हबली मिन सालिहीन, या अल्लाह मुझे रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, कि या अल्लाह मुझे नेक तय्यब औलाद अता फरमा। तो जनाब सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह जल्ला शाहरुहू ने फरमाया कि हम दे रहे हैं और उसका नाम भी हम खुद रखेंगे, यहिया नाम देकर अल्लाह जल्ला शाहरुहू ने जनाब ज़करिया अलैहिस्सलाम को बेटा अता फरमाया। तो अम्बिया अलैहिस्सलाम ने भी बेटे की अल्लाह ताला से दुआएँ की, औलाद के लिए अल्लाह ताला से मांगते रहे अल्लाह ताला ने। तो फितरत इंसानी है कि वो तकाजा करती है कि उसकी औलाद हो, और अल्लाह जल्ला शानहू का निज़ाम भी है कि औलाद के ज़रिए से अल्लाह ताला ने इस ज़मीन को आबाद किया है और फिर ये निज़ाम चलता रहेगा अल्लाह जल्ला शानहू जब तक चाहेंगे, इस दुनिया को अल्लाह ताला इसी तरीके से आबाद रखेंगे। लेकिन औलाद मांगते हुए ये दुआ दोनों अम्बिया अलैहिस्सलाम की दुआ का हिस्सा है कि रब्बी हबली मिनस सालिहीन, कि या अल्लाह नेक और साले औलाद अता फरमा, या अल्लाह साले औलाद अता फरमा। औलाद नेमत वही होती है जो साले हो, जो नेक हो, वही औलाद नेक औलाद है, जो जिसके अंदर फितरत की वो सारी चीज़ें मौजूद हों जो अल्लाह जल्ला शाहरुहू ने जिनको इंसानियत करार दिया है, और वो चीज़ें हमारा दीन सिखाता है, अल्लाह जल्ला शानहू की तालीमात बताती हैं। अम्बिया अलैहिस्सलाम ने वो अपने मानने वालों को वो सारी चीज़ें बताई हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खुद जो कुरान मजीद ने जो दुआ सिखाई है कि मोमिन व इबादुर रहमान के उस रुकू में रब्बना हबलना मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, के एक आम मोमिन को भी ये दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह तो अपने करम से रब्बना हबलना मिन लदुनका, या अल्लाह तो अपनी तरफ से हमें अता फरमा नेक बीवियाँ और नेक औलाद, ऐसी नेक बीवियाँ अता फरमा और नेक औलाद अता फरमा, ऐसे नेक हों कि जो दुनिया के अंदर नेकी में आगे बढ़ने वाले, जो बिल्कुल फ्रंट पे रहने वाले, इमामा का लफ्ज़ आया है कि जो इमामत के उस मनसब पर फायज़ होने वाले, और वो इमामत का वो मनसब जो अल्लाह जल्ला शाहरुहू ने जिसके लिए हज़रात अम्बिया अलैहिस्सलाम को चुना, अब अम्बिया के बाद वो लोग जो दीन को हासिल करने में, दीन को अपनाने में, अल्लाह जल्ला शाहरुहू के दिए हुए उस निज़ाम को पूरे तरीके से अपनाने, समझने और अमल करने में जो लोग जितने ज़्यादा आगे बढ़ते हैं, जितनी उनमें मुसाबकत होती है, जितना वो इल्म हासिल करते हैं, फिर वो अम्बिया अलैहिस्सलाम की इत्तेबा में वो ऐसे ही होते हैं। तो लिहाजा एक मोमिन को ये तालीम दी गई है कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में ये दुआ करे, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुन, जो मेरी आँखों की ठंडक बन जाए, कुर्रत आयुन वजअलना लिल मुत्तकीना इमामा,
या अल्लाह, और तकवे में भी वो आगे फ्रंट पे रहने वाले हों, तकवे को अपनाने वाले हों। तो ये दुआ करना अपनी औलाद के हुसूल के लिए, औलाद की पैदाइश से पहले भी और औलाद पैदा हो जाने के बाद भी। और फिर ख़ास तौर पर अल्लाह ताला ने जो प्रोसेस रखा है, जब मियाँ बीवी इकट्ठे होते हैं, मुजामत करते हैं, तो उसके लिए, यानी अब पैदाइश के बाद नहीं, इस्लाम ने जो औलाद की तरबियत के लिए जो निज़ाम दिया है, ये बात बड़ी तवज्जो से सुनने की ज़रूरत है कि अल्लाह ताला ने जो निज़ाम अपनी औलाद की तरबियत के लिए, जो तालीम अपनी औलाद की तरबियत के लिए जो दी है, उसका उस वक्त से सिलसिला शुरू होता है जब उसको प्लान किया जाता है और मियाँ बीवी इकट्ठे होते हैं, जब मुजामत का अमल होता है। तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ सिखाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त ये दुआ सिखाई है, ये याद होनी चाहिए हर मुसलमान को। अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान, ए अल्लाह हमें, यानी दोनों मियाँ बीवी को, किसी ऐसे शैतानी हमले से महफूज रखना, क्योंकि ये जो इंसानियत का जो वक़ार और जो मकाम है वो आम जानवरों की तरह का नहीं है कि महज शहवानी जज्बात के तहत ख्वाहिशान नफसी के ताबे हो के बिल्कुल ऐसा अंदाज इख्तियार हो के जिसमें इंसानियत की सारी धजियाँ बखेर दी जाए। एक मुकद्दस रिश्ता है मियाँ और बीवी का, लेकिन उसमें भी फिर आगे मकसूद क्या है कि इस दुनिया के अंदर नेक, पाक, साफ, मुकद्दस, ऐसे मुत्तकी लोग इस दुनिया के अंदर फैलें, और जब ऐसे लोग इस दुनिया के अंदर आते हैं तो दुनिया पर अल्लाह जल्ला शानहू अपनी नेमतें नाजिल फरमाते हैं। जब गंदे, बेकार और बिल्कुल फोहश किस्म के लोग, ऐसे लोग, अय्याश और बेहया लोग जब इस दुनिया में फैल जाते हैं, फिर अल्लाह जल्ला शानहू की तरफ से रहमतें और बरकात उठना शुरू हो जाती हैं। वरना ये ज़मीन अल्लाह जल्ला शानहू ने बनाई है, इसके अंदर क्या क्या ख़जाने हैं, हमारे डॉक्टर अब्दुल क़दीर रहिमहुल्लाह ताला अलैह वो फरमाया करते थे अपने इसी खित्ते के मुतालिक कि इसमें अल्लाह ने ऐसे ज़खायर रखे हैं, ऐसे ज़खायर रखे हैं, अगर हम उन तक पहुँच के उनको हासिल कर लें तो फिर ये हमारे ऊपर जो हालात जो हर दौर में ही तकरीबन मुसल्लत रहते हैं तो उनसे हम निकल सकते हैं, ऐसे ऐसे ज़खायर अल्लाह। लेकिन हमने ये वतन जिस मकसद के लिए अल्लाह ताला से हासिल किया था, और उसमें हमने कहा था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो हम चूँकि ला इलाहा इल्लल्लाह को पूरा नहीं किया, अल्लाह जल्ला शानहू के निज़ाम को अहमियत नहीं दी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए निज़ाम को हमने अहमियत नहीं दी, खिलाफत राशिदा के निज़ाम की तरफ हम नहीं गए, जिसकी वजह से आज हमारे ऊपर हर तरह की भूख मुसल्लत है, हर तरह की कमज़ोरी और ज़ोफ़ मुसल्लत है, हर तरह की ज़िल्लत मुसल्लत है। क्यों? इसलिए कि हम उस निज़ाम की तरफ नहीं गए जिसके लिए हमने ये खित्ता हासिल किया था, और इस खित्ते में अल्लाह ताला ने हर तरह के ज़खायर रखे हैं। अल्लाह जल्ला शानहू हमें समझते हुए ख़ुद अपनी इनफरादी ज़िंदगियों में भी और अपनी इज्तमाई ज़िंदगी में भी अल्लाह जल्ला शानहू के इस दीन को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए निज़ाम को अपनाने की अल्लाह हमें तौफीक नसीब फरमाए, इसको सीखने की, इसके करीब आने की, इसको अपनी ज़ात और अपने घर बार के अंदर और अपने इदारों के अंदर इसको लाने की अल्लाह ताला हमें तौफीक नसीब फरमाए। तो लिहाजा औलाद नेक औलाद है तो वो औलाद है, दुनिया के अंदर भी वो जन्नत है और आखरत में भी वो जन्नत है। तो उसके लिए जब पहला मरहला है अभी, यानी पैदाइश के बाद नहीं बल्कि उस वक्त जब पैदाइश की प्लानिंग हो रही है, तो उस वक्त क्या है, अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान मा रज़क़तना, ए अल्लाह जो तुम्हें है तू हमें औलाद नसीब फरमाए, या अल्लाह उसे भी शैतान के शर और उसके हमलों से या अल्लाह महफूज रखना। ये गोया के पहले दिन की ये दुआ है, अभी वो वजूद में नहीं आया है, अभी प्रोसेस शुरू होने लगा है, तो उस मौका पर अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान, ए अल्लाह इस अमल में हमें शैतानी हरकतों से बचा के रखना, इसे महज इंसानी तकद्दस के मुताबिक या अल्लाह इसको अंजाम देने की तौफीक नसीब फरमाना। फिर हाजरीन मोहतरम, फिर जो औलादें पैदा होती हैं वो औलादें ही वाक़ियातन अल्लाह जल्ला शानहू की रहमत के साए में होती हैं, और फिर वो अहले दुनिया के लिए भी अल्लाह ताला की रहमत का ज़रिया बनती हैं। अल्लाह जल्ला शानहू हमें अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला साले औलाद मांगने और इसी तरीके से उसकी तरबियत उसी तरह करने की तौफीक नसीब फरमाए जिस तरह हमारा दीन सिखाता है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़िंदगी रही तो अगले मरहले में इसका बाकी हिस्सा बयान किया जाएगा। अल्लाह ताला हम सब को तौफीक नसीब फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह
يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، الحمد لمن تقدس بصفاته العليا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول في الورى، محمود المقام عند الله أسوة عمدة كافة. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات. أما بعد، عباد الله، من رزق المال والولد فقد رزق خيرا عظيما، ومن شكر الله على نعمته زاده منها، وكان الله شاكرا عليما. قال الله تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا، وقد خلقكم أطوارا. ومن وقار الله تعالى القيام بحقوق هذه النعمة، لأنه عن ذلك يكون مسؤولا. صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. أيها الإخوة المسلمون، كما علمت حقوق الوالدين وواجب برهما وطاعاتهما، فاعلم أن للأولاد حقوقا على والديهم يجب عليهم أداؤها، وأدابا يلزمهم القيام بها. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل فغوى، وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين، ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، واجملوا في الطلب وتوكلوا فإن الله يحب المتوكلين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن خلفائه الراشدين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعًا مرحومًا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقًا معصومًا،
ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت، سبحانك بك نستجير، وبرحمتك نستغيث. ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر، وأصلح لنا شأننا كله يا مصلح شأن الصالحين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا، اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وكل أرزاقنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. تعادلوا عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى، ولذكر الله تعالى أولى وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.